Assalamu alaikum, dear students. Welcome to our topic about operationalizing constructs into measurable variables. Yani construct ke humne measurable variables banane hain. Sabse pehle hum baat karenge research construct ko define karne par. Research constructs are fundamental concepts or variables their researchers aim to study or measure. Research construct wo fundamental variable ya concepts hote hain jinki researcher pamaish karna chahta hai. Conceptual and operational definitions are both important aspects of defining variables in research, but they serve different purposes. Yani conceptual aur operational definition dono aham hain lekin inke maqasid mukhtalif. Sabse pehle hum baat karenge conceptual definition par. A conceptual definition provides a broad understanding of what a particular concept means within the context of a study or research. Conceptual definition ye batati hai ke is study ke context ke andar kisi concept ka matlab kya hai, kyunki ek study se dusri mein, dusri se teesri mein ek hi concept ke maani change ho sakte hai. Maslan cell ka concept plants mein aur ho sakta hai aur electronics mein aur ho sakta hai aur politics mein aur ho sakta hai. To mukhtalif subject ke andar, mukhtalif study ke andar ek hi lafz ke maani change ho sakte hain. Number 2 is conceptual definitions are often used in the initial stages of research to clarify the scope and focus of the study. So conceptual definition studies ke aagaz mein istamal ki jati hain taaki ye pata chale ki study ka focus kya hai aur wo kitna scope ko gherti hai. Conceptual definitions are typically found in the literature review section of research papers where researchers discuss existing theories and concepts relevant to their study. So conceptual definitions aam taur par jo thesis ka chapter 2 hai related literature wala usme use hoti hai. Iske baad hum aate hain operational definitions par. To operational definitions aam taur par chapter 3 mein use hoti hain, chapter 1 mein use hoti hain jahan hum ye batate hain ki hum is जो कॉन्सेप्ट या कंस्ट्रक्ट को मेजर कैसे करेंगे. पॉइंट 1 देखते हैं. एन ऑपरेशनल डेफिनेशन डिफाइंस ए कॉन्सेप्ट इन मेजरेबल टर्म्स. क्योंकि रिसर्च के अंदर कॉन्सेप्ट को मेजरेबल टर्म्स में बयान ना करें तो उसकी मेजरमेंट ही नहीं हो सकती. अगर मेजरमेंट नहीं हो सकेगी तो स्टडी नहीं हो सकेगी. Point 2 is it specifies how a variable will be observed, measured and manipulated in a study. Dekhen kisi variable ko hum observe kaise karenge, pamaish kaise karenge aur manipulate kaise karenge. Number 3 is they provide a concrete and practical way to assess abstract concepts. To ye abstract concept ko मेजर करने का एक टेंजिबल और प्रैक्टिकल तरीका देते हैं. मसलन हमने कहीं पर इंटेलिजेंस को चेक करना है. अब इंटेलिजेंस की बजाय हम क्या करते हैं जी कि वहां पर उसकी मैथमेटिकल जो स्किल है उसको चेक कर लेते हैं, रीजनिंग की स्किल को चेक कर लेते हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग की स्किल को चेक कर लेते हैं, रिलेशनशिप्स को अंडरस्टैंड करने की जो स्किल है उसको चेक कर लेते हैं. लेकिन ये सारी स्किल्स का स्कोर दरअसल इंटेलिजेंस का स्कोर नहीं होता. हम उसको डिफाइन कर लेते हैं कि हम
इन स्किल्स को इंटेलिजेंस कहेंगे और इनके स्कोर को इंटेलिजेंस का स्कोर कहेंगे। तो एब्स्ट्रैक्ट जो हमारे कॉन्सेप्ट्स होते हैं उनको हम टेंजिबल मेजरेबल फॉर्म में लिखते हैं। तो टेंजिबल जो इंडिकेटर्स का स्कोर होता है उसी को हम उस कॉन्सेप्ट या कंस्ट्रक्ट का स्कोर समझ लेते हैं जिससे हम उस पर रिसर्च कर पाते हैं। तो क्या है, ऑपरेशनल डेफिनेशन में हम एक एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट को ऑब्जर्वेबल मेजरेबल फॉर्म में डिफाइन करते हैं जिसको हम ऑपरेशनल डेफिनेशन कहते हैं। जी, अब हम बात करेंगे ऑपरेशनलाइजिंग कंस्ट्रक्ट्स इनटू मेजरेबल वेरिएबल्स, यानी हम कंस्ट्रक्ट को ऑपरेशनलाइज डेफिनेशन के जरिए कैसे हम मेजरेबल वेरिएबल्स में कन्वर्ट करते हैं। एक तो कंस्ट्रक्ट को मेजरेबल वेरिएबल में कन्वर्ट करना बड़ा अहम स्टेप है जिसके फर्दर 10 स्टेप दिए गए हैं, जिसमें आखिरी स्टेप जो है वो रिफाइनमेंट का है, जिसके बाद अगर ज़रूरत पड़े तो दोबारा हम पूरे प्रोसेस को रिवाइज करते हैं। वन बाय वन हम इन 10 स्टेप्स को देखते हैं। पहला है आइडेंटिफाई कंस्ट्रक्ट्स, डिफाइन कंस्ट्रक्ट, सिलेक्ट इंडिकेटर्स, कंस्ट्रक्ट के इंडिकेटर को सिलेक्ट करना है ताकि हम उसे मेजर कर सकें, चूज मेजरमेंट स्केल चूज करनी है, डेवलप मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट्स हमने करने हैं, पायलट टेस्टिंग जरूरी है, फिर डाटा कलेक्शन, डाटा एनालिसिस, इंटरप्रिटेशन होगी और आखिर में रिफाइनमेंट होगी। आइए वन बाय वन इनको देखते हैं। सबसे पहला है आइडेंटिफाई कंस्ट्रक्ट्स। वी स्टार्ट बाय आइडेंटिफाइंग द कंस्ट्रक्ट्स वी वांट टू स्टडी। सबसे पहले तो हम रिसर्च के अंदर देखेंगे कि इन चार चीजों को हमने मैनिपुलेट करना है या स्टडी करना है। जैसे हम पूछते हैं आपके वेरिएबल कौन कौन से हैं, तो वो वेरिएबल अभी जो है वो एक कॉन्सेप्ट की शक्ल में होते हैं, फिर हम उन्हीं वेरिएबल्स को जब ऑपरेशनल डेफिनेशन हम करते हैं तो फिर वो कंस्ट्रक्ट की शक्ल अख्तियार कर जाते हैं। सो पॉइंट इज वी स्टार्ट बाय आइडेंटिफाइंग द कंस्ट्रक्ट्स वी वांट टू स्टडी। बी इज कंस्ट्रक्ट्स आर द थ्योरेटिकल आइडियाज आर वेरिएबल्स वी आर इंटरेस्टेड इन इन्वेस्टिगेटिंग। तो कंस्ट्रक्ट जो है वो थ्योरेटिकल आइडियाज होते हैं या वेरिएबल्स होते हैं जिनको हम स्टडी करना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इफ वी आर स्टडीइंग हैप्पीनेस That is our construct. अगर हम खुशी को मेजर करना चाहते हैं तो ये हमारा कंस्ट्रक्ट होगा। उसके बाद है डिफाइनिंग कंस्ट्रक्ट्स। तो हम तमाम जो कंस्ट्रक्ट मौजूद होते हैं थीसिस में उनको क्लियरली डिफाइन करते हैं। बी एज एन ऑपरेशनल डेफिनेशन डिफाइन्स ए कॉन्सेप्ट इन मेजरेबल टर्म्स। ऑपरेशनल डेफिनेशन मेजरेबल टर्म्स में उसको कन्वर्ट करती है, यानी डिफाइन कंसेप्ट का मतलब ही ऑपरेशनल डेफिनेशन है। पॉइंट सी इज इट स्पेसिफाइज हाउ ए वेरिएबल विल बी ऑब्जर्व्ड मेजर्ड और मैनिपुलेटेड इन ए स्टडी। यानी डिफाइन कंसेप्ट का मतलब यह है कि किसी वेरिएबल को कैसे ऑब्जर्व किया जाएगा, मेजर किया जाएगा, मैनिपुलेट किया जाएगा, और फिर डी पार्ट फिर वही रिपीट हो रहा है कि ये एक एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट को कंक्रीट और प्रैक्टिकल वे में असेस करने में हेल्प करता है। थ्री है जी सिलेक्ट इंडिकेटर्स। अब इंडिकेटर्स को भी सिलेक्ट करना है। अगर हम ऑपरेशनल डेफिनेशंस में इंडिकेटर की मदद से ही हम डेफिनेशन करते हैं तो वो इंडिकेटर हम दरअसल उस स्टेप पर जो है वो सिलेक्ट कर चुके होते हैं, और अगर उसमें इंडिकेटर सिलेक्ट ना हुए हों तो हम ये कहेंगे कि हमारी ऑपरेशनल डेफिनेशन फॉल्टी है। पॉइंट इज इंडिकेटर्स आर ऑब्जर्वेबल मेजरेबल मैनिफेस्टेशंस ऑफ द कंस्ट्रक्ट्स। यानी कंस्ट्रक्ट तो नजर नहीं आता, जैसे खुशी है तो खुशी की मुख्तलिफ इंडिकेटर हैं, जैसे उसके उसके चेहरे पर कुछ नजर आ रहा है
और वो कुछ वो सेटिस्फाइड है जब उससे पूछें तो वो पॉजिटिव इमोशन शो करता है, उसके सोशल कनेक्शंस अच्छे हैं, तो हम कहेंगे वो खुश है। लेकिन खुशी जो है वो एज ए कंस्ट्रक्ट इंटरनल सिचुएशन का नाम है। ये जो बाहर का इजहार है ये उसके इंडिकेटर्स हैं, और ऑपरेशनल डेफिनेशन में हम ये तय करते हैं कि उन्हीं इंडिकेटर के स्कोर्स को हम जो है वो खुशी का स्कोर तसव्वुर कर लेते हैं, इसी को ऑपरेशनलाइजेशन कहते हैं। पॉइंट टू इज दीज आर स्पेसिफिक वेरिएबल्स यू विल यूज टू रिप्रेजेंट द कंस्ट्रक्ट्स, यानी ऑब्जर्वेबल मेजरेबल जो इंडिकेटर्स हैं उन्हीं की मदद से हम कंस्ट्रक्ट को मेजर भी करते हैं, रिप्रेजेंट भी करते हैं। पॉइंट सी इज फॉर हैप्पीनेस इंडिकेटर्स माइट इंक्लूड सेल्फ रिपोर्टेड लाइफ सेटिस्फेक्शन फ्रीक्वेंसी ऑफ पॉजिटिव इमोशंस और नंबर ऑफ सोशल कनेक्शंस, यानी खुशी को जो कि एक इंटरनल कैफियत है जैसे मैंने अभी बयान किया, उसकी बजाय सेल्फ रिपोर्टेड जिंदगी से उनका मुतमिन होना, वो अपने आप को जिंदगी से कितना मुतमिन कहते हैं, फ्रीक्वेंसी ऑफ पॉजिटिव इमोशंस वो पॉजिटिव थॉट्स का इमोशन का कितनी दफा इजहार करते हैं, 10 दफा करते हैं, 20 दफा करते हैं, और नंबर ऑफ सोशल कनेक्शंस उनके समाजी राबते कितने हैं। तो इसकी बना पर हम इन तीनों के स्कोर को हम कहते हैं कि ये खुशी का स्कोर है, हालांकि ये हैप्पीनेस का स्कोर नहीं है, ये तो इन इंडिकेटर्स का स्कोर है। लेकिन हमने ऑपरेशनल डेफिनेशन में कहा होता है कि हम इन्हीं चीजों को खुशी समझ लिया हमने और इसको डिफाइन कर दिया है। आपने देखा होगा कि लाइफ के अंदर जो लोग हैप्पी नहीं होते उनके रिलेशनशिप भी अच्छे नहीं होते, यानी जिसके रिलेशंस अच्छे हैं वही बंदा खुश है, जिसके रिलेशन अच्छे नहीं है वो बंदा खुश नहीं है, और जो बंदे रिश्तों से खुश नहीं होते उनके रिश्ते आसा-सा कम होना शुरू हो जाते हैं, हद ये कि उनके अपने साथ रिश्ता भी कमजोर होने लगता है, वो अपने आप को भी नापसंद करने लगते हैं, वो अपनी गलतियों से नफरत करना शुरू हो जाते हैं। तो हैप्पीनेस क्या है? जिंदगी के साथ मुतमिन होना और पॉजिटिव इमोशन का ज्यादा इजहार करना और सोशल रिलेशन ज्यादा रखना। फोर है चूज मेजरमेंट स्केल्स। जैसे हमने पिछले सेशन में पढ़ा कि मेजरमेंट स्केल भी तो है ना चार, हम उनमें से भी किसी को हमने चुनना है। पॉइंट इज डिटरमिन द अप्रोप्रिएट मेजरमेंट स्केल फॉर ईच इंडिकेटर। हर इंडिकेटर के लिए मुख्तलिफ स्केल हो सकती है। बी इज कॉमन स्केल्स इंक्लूड नॉमिनल ऑर्डिनल इंटरवल एंड रेशियो स्केल। जैसा हमने पिछले सेशन में डिस्कस कर चुके हैं कि ये फोर ब्रॉडो टाइप्स ऑफ स्केल्स हैं। सी इज फॉर एग्जाम्पल इफ मेजरिंग इनकम यू माइट यूज ए रेशियो स्केल, क्योंकि इनकम जीरो भी हो सकती है, तो इसका मतलब है कि एब्सोल्यूट जीरो और ट्रू जीरो एग्जिस्ट करता है इनकम के अंदर, सो ये रेशियो स्केल है। व्हाइल फॉर मेजरिंग एग्रीमेंट एंड डिसएग्रीमेंट यू माइट यूज एन ऑर्डिनल स्केल। अग्री डिसएग्री के लिए ऑर्डिनल स्केल यूज होती है, कुछ इसको इंटरवल भी कहते हैं। इट इज लाइक इट लाइज बिटवीन आर इन बिटवीन ऑर्डिनल स्केल आर इंटरवल स्केल, तो डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन दोनों के करेक्टरिस्टिक्स में हो सकते हैं। कम टू द पॉइंट फाइव, स्टेप फाइव, डेवलप मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट्स। आपने देखा थीसिस के अंदर इंस्ट्रूमेंट डेवलपमेंट का बड़ा अहम पार्ट होता है, आइए देखते हैं इसमें क्या है। ए इज डिजाइन द टूल आर इंस्ट्रूमेंट्स यू विल यूज टू कलेक्ट डेटा ऑन सिलेक्टेड इंडिकेटर्स। टूल्स या इंस्ट्रूमेंट डेवलप करें ताकि डाटा कलेक्ट कर सकें उन इंडिकेटर पर जो हम पहले से तय कर चुके हैं। पहले एक ऐसी तजरीदी थी सहती कॉन्सेप्ट, एक ऐसी सहती जिसको समझा तो जा सकता है, देखा नहीं जा सकता। फिर हमने उसे देखे जाने वाली चीज़ों में कन्वर्ट किया, फिर हमने देखे जाने वाली चीज़ों की बेस पर आइटम्स बनाई, फिर हमने इंस्ट्रूमेंट बनाए, तो फिर हमने मेजरमेंट स्केल को तय किया। तो आइए देखते हैं हम कहां तक पहुंचे हैं जी। दिस कुड इन्वॉल्व सर्वेस क्वेश्चनेयर्स इंटरव्यूज एंड ऑब्जर्वेशनल प्रोटोकॉल्स।
तो इन टूल्स में क्वेश्चनेयर हो सकते हैं, स्केल्स हो सकती हैं, इंटरव्यूज हो सकते हैं, ऑब्जर्वेशनल प्रोटोकॉल्स हो सकते हैं जो ऑब्जर्वेशन शीट्स वगैरह होती हैं। सी हैज इंश्योर्ड दीज इंस्ट्रूमेंट्स आर रिलायबल एंड वैलिड डेट दे कंसिस्टेंटली मेजर व्हाट दे आर सपोज टू मेजर। तो इंस्ट्रूमेंट का रिलायबल वैलिड होना हम अच्छी तरह जानते हैं ताकि वो वही मेजर करें जो उन्हें मेजर करना चाहिए और हमेशा वही मेजर करें जो वो मेजर करते हैं। पॉइंट सिक्स इज फाइल टेस्टिंग। उसके बाद इंस्ट्रूमेंट में फाइल टेस्टिंग की बात आती है। पॉइंट इज बिफोर कंडक्टिंग योर मेन स्टडी फाइल टेस्ट योर मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट्स। सो स्टडी करने से पहले अपने इंस्ट्रूमेंट की फाइल टेस्टिंग भी तो करनी है ना। बी इज दिस हेल्प्स आइडेंटिफाई एनी इश्यूज विद क्लैरिटी वर्डिंग एंड रिस्पॉन्स ऑप्शंस। ये पायलट टेस्टिंग हमारी मदद करती है कि हमारे आइटम्स के अंदर, उनकी वर्डिंग के अंदर, क्लैरिटी के अंदर और रिस्पांस के ऑप्शंस में अगर कोई मसला है तो वहां पर वो डिस्कस हो जाए, रेक्टिफाई हो जाए। पॉइंट सेवन इज डेटा कलेक्शन। पॉइंट इज एडमिनिस्टर योर मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट्स टू योर टारगेट पॉपुलेशन एंड सिलेक्ट द डेटा। यानी टारगेट पॉपुलेशन में से लोगों पर, यानी सैंपल पर आप उस इंस्ट्रूमेंट जो आपने बनाया है उसको एडमिनिस्टर करें और डेटा कलेक्ट कर लें। बी इज मेक श्योर टू फॉलो एथिकल गाइडलाइंस एंड ऑब्टेन इंफॉर्म्ड कंसेंट फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स। डेटा कलेक्शन में एथिकल रहना है और उनसे इजाजत लेकर फिर डेटा कलेक्ट करना है। पॉइंट एट इज डेटा एनालिसिस। एनालाइज द कलेक्टेड डाटा यूजिंग अप्रोप्रिएट स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स, ये आप जानते हैं। पॉइंट बी इज दिस कुड इन्वॉल्व डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स एंड मोर एडवांस मेथड्स डिपेंडिंग अपॉन योर रिसर्च क्वेश्चंस एंड डिजाइन। इस डाटा एनालिसिस में डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स और एडवांस तरीके भी यूज हो सकते हैं जिनका अनुसार हमारे रिसर्च के ऑब्जेक्टिव्स, क्वेश्चंस और डिजाइन पर होता है। डेटा एनालिसिस का मतलब ये होता है कि हम डेटा के डिफरेंट कंपोनेंट्स को सेपरेट करते हैं, उनमें से फाइंडिंग निकालते हैं और उसे रीअसेंबल करते हैं, क्रिएट करते हैं, उसको कंपाइल करते हैं, सेंसिस करते हैं ताकि उसमें से यूजफुल इंफॉर्मेशन हम निकाल सकें। नाइन्थ है जी इंटरप्रिटेशन। Interpret the results in the context of your research objectives. जैसे कहते हैं ना, interpretation context के अंदर, research objectives के अंदर होती है। What do the data indicate about the construct you are studying? इसमें objective को देखा जाएगा, construct की measurement को देखा जाएगा और C is, other any significant relationships or patterns. क्या data के अंदर कोई pattern है, कोई relationship है या नहीं है। टेंथ है जी रिफाइनमेंट। बेस्ड ऑन योर फाइंडिंग्स रिफाइन योर मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट्स और थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क इफ नेसेसरी। यानी जो आपके पास फाइंडिंग्स आएंगी, अगर उनमें कुछ इश्यूज आ रहे हैं तो फिर आप अपने स्टडी के डिजाइन को चेंज करेंगे, थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क को चेंज कर सकते हैं, यानी रिफाइन कर सकते हैं, बेटर बना सकते हैं। Because iterative refinement is common in research as you gain deeper insights and encounter limitations. तो ये process जो है tool development का बार बार repeat करना पड़ता है, क्योंकि हर एक cycle है हमें नए सबक दे जाता है, हमारी understanding deeper हो जाती है और हमारे बहुत सारे limitation का एहसास हो जाता है। तो ये थी हमारी गुफ्तगू जिसमें हमने देखा कि हम कंस्ट्रक्ट को कैसे मेजरेबल वेरिएबल में तब्दील कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद मी। सी यू इन द नेक्स्ट टॉक।